अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रहमान आर्ट हाउस। हमारे उम्मीद है सब भाई खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी सामान में रखे और आप खैर खैरियत से रहो। तो मिलते हैं आज एक बहुत नई वीडियो के साथ, और बहुत इंफॉर्मेशन वाली वीडियो है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो हमारे पाकिस्तान में BM का काम करते हैं, BMW का, और जो हमारे इधर भी बहुत ज़्यादा लोग BMW का काम करते हैं। तो मुझे आज एक BMW का एक बहुत अनोखा फॉल्ट मिला। गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके थी। जब हमारे पास गाड़ी आई है तो गाड़ी बिल्कुल ओके थी, परफेक्ट थी हर लिहाज से। तो गाड़ी बिल्कुल सही थी। जब पहली दफ़ा मेरे पास आई थी तो इस गाड़ी को मैंने स्टार्ट किया, इसके इंजेक्टर ख़राब थे, तो मैंने ये सारे इंजेक्टर नए लगाए। इसके इंजेक्टरों की भी मेरे पास एक वीडियो है पहले। ये वाले सारे मैंने पहले नए इंजेक्टर लगाए। गाड़ी बिल्कुल ओके होके चली गई। कस्टमर ने गाड़ी को तकरीबन 7 दिन मैक्सिमम इसको ड्राइव किया। ड्राइव करने के बाद ये गाड़ी कस्टमर ने रात को घर जाके ऑफ़ की, सुबह स्टार्ट की, गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। तो गाड़ी स्टार्ट ना होने के बाद उसने फ़ोन किया, गया, मैं जाके चेक किया गाड़ी को, गाड़ी में कंप्रेशन नहीं था। तो मैंने गेज लगाई। गेज लगाने के बाद मैंने इसका कंप्रेशन चेक किया, हेड प्रेशर चेक किया। चेक करने के बाद उसका हेड प्रेशर आ रहा था जी 25, 30, 50 बस, यानी कि 25-50, किसी का 30 था, किसी का 25 था, किसी का 50 था, बस ऐसा ही हेड प्रेशर आ रहा था। और हेड प्रेशर जो आ भी रहा था वो भी इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था। तो उसके बाद मैंने फ़ॉल्ट ट्रेस करना शुरू किया तो फ़ॉल्ट मिला इसका फ़ॉल्ट मिला। मैं आपको बहुत एक सादा ज़बान में समझाऊंगा कि क्या सीन होता है। ये देखें, ये रोकरें लगी हुई हैं, ये स्प्रिंग लगे हुए हैं हमारे, ये वाला ये स्प्रिंग लगता है। तो मैं जब इसको फिक्स करूँगा मैं उस वक्त एक पूरी कंप्लीट वीडियो बनाऊँगा इस पर, लेकिन अभी मैं एक शॉर्ट सी वीडियो बना रहा हूँ। तो ये हमारा ऐसे स्प्रिंग लग जाता है। तो ये हमारी रॉकर है, ये हमारी रॉकर है, जो हमारी रॉकर ऐसे वर्क करेगी। तो इसमें इसका ये सीन है कि ये हमारी जो गरारी है, ये हमारी एक केम है। इसमें इनटेक की तरफ 2 केमें होती हैं। एक ये केम लगी हुई है हमारी, ये देखें, एक हमारी ये वाली केम लगी हुई है। इस केम के बाद इस केम का आप देख सकते हैं कि कोई ताल्लुक़ नहीं है। नीचे हमारे जितने भी रॉकर्स लगे हुए हैं वो सारे के सारे वैसे ही पड़े हुए हैं। तो ये एक हाइड्रोलिक टाइप होता है, यानी कि जैसे हमने इग्निशन ऑफ़ करना है तो ये हमारी गरारी ऐसे घूमेगी ऐसे। तो हमारी केमें, ये जो हमारी रॉकरें हैं, ये वाली हमारी जो रॉकर्स हैं, ये हमारी ऐसे ऊपर हो जाएंगी। जब हमारी ये वाली रॉकर्स ऊपर हो जाएंगी तो हमारे जो हेड के इनटेक के वाल हैं वो सारे के सारे ऑफ़ हो जाएंगे, वो वर्क नहीं करेंगे। तब तक वर्क नहीं करेंगे जब तक हमारी केम उसको ऑन नहीं करेगी। जब तक हमारी ये वाली केम उसको ऑन नहीं करेगी तब तक हमारा वाल वर्क नहीं करेंगे। तो जब तक वाल नहीं इनटेक के वर्क करेंगे गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं होगी। तो इसमें पता कैसे चला कि हमारी ये चीज़ ख़राब है, सही है, काम कर रही है, काम नहीं कर रही, या क्या मसला है, क्यों है, किस लिए हुआ है? तो हमारी गाड़ी में जब मैंने चेक किया तो फ़ॉल्ट कोई नहीं था, कोई भी किसी भी किस्म का कोई भी कोड नहीं आ रहा था। गाड़ी बिल्कुल ओके थी, सिस्टम में कोई कोड नहीं आ रहा था। तो जब सिस्टम में कोई कोड नहीं आता तो फिर फ़ॉल्ट पकड़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो बहुत मेहनत और बहुत कुछ करने के बाद ये चीज़ पता चली कि इसका ये जो एक्चुएटर लगा हुआ है, ये एक्चुएटर होता है हमारा
इसके अंदर लगा हुआ, इसके अंदर ये देखें, ये हमारा इस जगह पे लगता है और ये हमारे इसके टीथ बने हुए हैं। ये टीथ हमारे इस जगह पे आके लगते हैं। तो क्या मसला है इसमें, इसके अंदर ये मसला है कि ये देखें, ये सारे के सारे घिस गए हैं। घिसने के बाद ये ख़राब हो गए हैं। ख़राब होने के बाद ये चीज़ है जो ये जाम हो जाती है। ये जब जाम हो जाती है तो हमारी जो मोटर है वो काम नहीं करेगी। जब हमारी मोटर काम नहीं करेगी जाम होने के बाद, तो हमारी गाड़ी समटाइम स्टार्ट हो जाएगी, समटाइम स्टार्ट नहीं होगी। कभी ऐसा भी होता था कि गाड़ी स्टार्ट हो जाती थी, स्टार्ट होने के बाद गाड़ी में इतनी अच्छी पावर नहीं आती थी। इतनी अच्छी पावर ना आने की वजह भी यही थी कि हमारे जो वाल हैं वो अच्छी तरीके से वर्क नहीं करते थे। जब हमारे वाल अच्छे तरीके से वर्क नहीं करेंगे तब भी हमारी गाड़ी में इतनी अच्छे तरीके से पावर नहीं आएगी। तो अब हम इस मोटर को करेंगे चेंज, और इसके साथ ही मैं वो भी वीडियो अटैच करूँगा कि इसके ऊपर ये जो मैंने केम खोली हुई है, ये केम नंबर 2 सही है, ये भी कैसे हमने फ़िक्स करनी है, इन रॉकरों को हमने कैसे फ़िक्स करना है। उसके बाद ये हम नई एक्चुएटर लगाएंगे और ये सारा कुछ, और गाड़ी स्टार्ट करने की इसी वीडियो के साथ ही मैं वीडियो अटैच करके कंप्लीट करके ही अपलोड करूँगा। तो वीडियो को पूरा देखना, इंशाल्लाह बहुत इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो है। बहुत मेहनत होती है इन चीज़ों पे, अपना बहुत बड़ा एक्सपीरियंस शेयर किया जाता है आप लोगों के साथ। तो जो भी दोस्त वीडियो को देखते हैं वो पूरा वॉच किया करें, लाइक करें, शेयर भी करें, और इंशाल्लाह बहुत इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोस होती हैं। तो मिलते हैं स्टेप 2 के साथ। स्टेप 2 भी मैं इसी के साथ ही अटैच करूँगा। ये हमने सारे रॉकर इसके फ़िक्स कर लिए हैं। ये देखें, ये हमारे सारे के सारे रॉकर फ़िक्स हो गए हैं माशाल्लाह से। ये देखें, ये इसके ऊपर लगा होता है। अभी हमने सिर्फ ये वाला लगाना है, ये वाला हमारा स्प्रिंग। और ये देखें, ये हमारा ये वाला हमारा अभी रॉकर रहता है। ये हाइड्रोलिक होता है, यानी कि ये देखें, ये ऐसे ऊपर होगा और ये देखें ये ऐसे वर्क करेगा। इस सेंसर का ये काम है। ये सेंसर हमारा इधर लगेगा। तो ये देखें, ये है गरारी, ठीक है। एक ये हमारे सेंसर के ऊपर लगी हुई है। ये देखें, हम इसको घुमाते हैं, इसको हम घुमाएंगे हल्की की मदद से, ठीक है। ये हमारी हल्की लगेगी इसके अंदर, इसको हम घुमाएंगे हल्की की मदद से। और बाकी हमारी ये वाली गरारी है। ये देखें, ये हमारी थ्रेड बनी हुई है, ये वाली हमारी गरारी है। वो हमारी एक्चुएटर मोटर इधर फिक्स हो जाएगी। तो ये देखें, इसको डाला हमने 40 नंबर स्पानर, यानी कि 14 नंबर पाना। ये देखें, ये हमारी गरारी ऐसे काम करेगी। जब ये हमारी गरारी ऐसे काम करेगी, ये देखें, ये हमारा एक्चुएटर जो है, ये हमारी जो रॉकर्स हैं, ये देखें, ये हमारी सारी रॉकर्स जितनी भी हैं, ये आप देख सकते हैं। 1 मिनट लगता है, ब्लर हो गया। ये देखें, ये हमारी जितनी भी रॉकर्स हैं, ये देखें, ये हमारी सारी की सारी रॉकर्स वर्क करेंगी ऐसे। इस एक्चुएटर का काम इसका ये होता है, इस एक्चुएटर का काम ये होता है कि इसने इन वाल को जितना ओपन करना है और कितना क्लोज़ करना है, एक इसका काम ये होता है। और दूसरा इसका काम ये होता है कि जब हम गाड़ी को बंद करते हैं तो सारे वाल्स को ये ऑफ़ कर देता है, यानी कि सारे के सारे वाल्स को ऑफ़ कर देता है। ऑफ़ कैसे होता है वाल, ये देखें, ये हमारे इस जगह पे, ये हमारा इस जगह पे जो वाल है, इस जगह पे हमारा जो वाल है, ये देखें, इस जगह पे ये हमारा ऑफ़ हो गया है। ये हमारा वाल ऑफ़ हो गया है। ऑफ़ होने के बाद अब हमारा कोई भी वाल वर्क नहीं करेगा। हमारी केम घूमेगी लेकिन हमारे कोई भी वाल वर्क नहीं करेंगे, मूव नहीं होंगे। क्यों? उसकी वजह यह है कि ये हमारी जितनी भी रॉकर्स हैं, ये वाली हमारी जितनी भी रॉकर्स हैं, ये हमारी रॉकर्स बिल्कुल फ्री हो गई हैं, हाइड्रोलिक की तरह ऊपर उठ गई हैं। तो ये स्प्रिंग है जो हमारे, ये स्प्रिंग हमारे हाइड्रोलिक का काम करते हैं, हाइड्रोलिक के तौर पे काम करते हैं,
ठीक है। तो जो भी BMW X6 है V6 इंजन, इसके अंदर स्पोर्ट्स मोड में ये चीज़ आती है। इसमें हाई प्रेशर इंजेक्टर लगे हुए हैं, ये देखें, ये हमारी हाई प्रेशर इंजेक्टर की लाइन है। और ये देखें, ये हमारा हाई प्रेशर पंप लगा हुआ है, ये वाला हमारा हाई प्रेशर पंप लगा हुआ है, ये हमारा हाई प्रेशर पंप लगा हुआ है। और ये हमारी हाई प्रेशर इंजेक्टर लाइन है। और मैं इससे आगे फ़िक्स करके मज़ीद इसकी वर्किंग और ये कहाँ पे स्टॉप होता है और कैसे स्टॉप होता है तो वो भी मैं आपको चेक करवाता हूँ। मैं वीडियो को करता हूँ यहाँ पे स्टॉप और नेक्स्ट फिक्सिंग करता हूँ। ये देखें, ये हमारा एक्चुएटर फिक्स हो गया है बिल्कुल। इसको मैंने थोड़ा सा ऊपर किया, इसकी ये वाली जो एडजस्ट है इसको थोड़ा सा ऊपर करके, क्योंकि उसकी थ्रेड ख़राब हो गई थी। थ्रेड ख़राब होने की वजह से उसके 3-4 टीथ मैंने चेंज किए हैं, उनको एडवांस कर दिया। तो बाकी इंशाल्लाह सब ठीक है। अब इसको कंप्लीट करते हैं। फिक्स करने के बाद फिर गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। इंशाल्लाह गाड़ी हमारी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी।